हेलो दोस्तों, मैं हूं आकाश और आ चुका हूं आज एक फिर से नई शॉर्ट वीडियो के साथ। जी हां दोस्तों आप जो ये देखते हैं ना, सुपर हीरो क्रिस, स्पाइडरमैन और भी कई सारे। लेकिन दोस्तों आज जो इस वीडियो में आप जानवर देखेंगे उनके सामने तो ये सभी फेल हैं। आप सोच रहे होंगे कैसे? तो दोस्तों मैं बताता हूं, जो हम आपको आज इस वीडियो में जानवर दिखाने वाले हैं उनके कुछ पास ऐसी सुपर पावर हैं जो कि इनके पास नहीं है। लेकिन दोस्तों उस वीडियो को देखने से पहले मेरी जरा बात ध्यान से सुनना। वो आपको इस शॉर्ट वीडियो में नहीं बता सकते क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा बड़ी वीडियो है, जिसमें आपको दिखा सकते हैं हम हमारे जाके बड़े चैनल पर, या फिर हमने आपको लिंक दे दिया है वो भी इसकी डिस्क्रिप्शन में। तो जाइए दोस्तों वहां से देखिए। तो दोस्तों मैं हूं आकाश, मिलते हैं आपको ऐसी वीडियो के साथ। बाय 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 बाय।